am audible? Yes. Hello. Yeah. So civil courts involve hota hai isme, and they know the cases. A number of cases are pending in DRT court regarding the non-performing assets, right? So under this SARFAESI Act 2002, the bank can determine the outstanding due, right? It's calculate outstanding due after nothing the objections from the borrower, guarantor, अगर आप गारंटर बनते हो तो आपका भी उसको नोटिफिकेशन आता है, आपको भी नोटिस आता है. सो इफ एनी प्रोसीड अगेंस्ट द सिक्योर्ड असेट्स बाय टेकिंग फिजिकल पोजेशन ऑफ द सेम एंड इनिशिएटिंग ऑक्शन प्रोसीडिंग्स इन अकॉर्डिंग्स विद द प्रोविजन एंड द सर्फेसी रूल्स. गॉट इट? सो इफ यू नॉट पे मोर देन 6 months, ओके, is cleared, bank has right to auction your property or take a physical possession of your assets. Am I audible? Yes or no? Hello? Yes, ma'am. Okay. Thank you. So, bank has right to take a physical possession of the same and initiating auction proceeding in accordance with the provision and the SARFAESI rules. Okay, a number of cases available in banking sectors. If you logging RBI and non-performing assets of Bank of India, non-performing asset of SBI, non-performing any bank. So you have seen a number of cases according to SARFAESI Act and number of process. आप ये भी देखेंगे कि only 1 lakh के लिए बैंक ने फिजिकल पोजिशन ले लिया है, किसी का 1 or 2 lakh रुपए पेमेंट पेंडिंग है, बैंक ने ऑक्शन कर दी है प्रॉपर्टी. Got it? So that's why SARFAESI Act नहीं, क्योंकि लोग अगर पे ही नहीं करेंगे तो क्योंकि वो पब्लिक प्रॉपर्टी है ना, पब्लिक प्रॉपर्टी हो जाती है बैंक का एसेट्स है, क्योंकि बैंक जो हमें लोन दे रही है वो ऑन व्हाट बेसिस पे दे रही है, कि हम वो हमारी असेट बन जाए और हम असेट के लिए लोन ले रहे हैं. लेकिन अगर हम असेट का लोन भी ऑन टाइम पे नहीं करते हैं तो बैंक क्या करती है, हमें हमारी प्रॉपर्टी को ऑक्शन कर लेती है. ओके, बैंक हैज अ राइट टू ऑक्शन आर प्रॉपर्टी, राइट? सो नेक्स्ट, ऑब्जेक्ट, एक्सटेंट एंड नीड. What is object? What is extent and need? So an act to regulate securitization and reconstruction, enforcement of the security interest and matter connected therewith or incidental thereto. Got it? So सभी के साथ नहीं होता है, एन नंबर ऑफ थिंग्स, बट ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो बिजनेस के लिए कमर्शियल प्रॉपर्टीज लेते हैं, शॉप के लिए कमर्शियल प्रॉपर्टीज लेते हैं, बट दे आर नॉट एबल टू पेइंग देयर ईएमआईज ऑन टाइम, देयरफॉर बैंक टेक फिजिकल पोजीशन एज वेल एज एनपीए देयर प्रॉपर्टी, एंड द प्रॉपर्टी इज मेंशन इन ऑक्शन ऑल्सो. ओके, वो ऑक्शन भी करते हैं. एंड बैंक्स एंड जितने भी फॉरिन लेंड्स है, FII मनी, लेंड्स ऑफ मनी बाय ऑब्टेनिंग सिक्योरिटी, बिकॉज विदाउट सिक्योरिटी बैंक हमें देती नहीं. अगर आप प्रॉपर्टी ले रहे हो तो प्रॉपर्टी को बैंक में क्या कर रहे हो, मॉर्गेज कर रहे हो, है ना? सो इफ यू मॉर्गेज प्रॉपर्टी दैट मीन्स द सिक्योरिटी इज ऑब्टेन टू एक्ट एज अ प्रोटेक्शन फॉर द मनी एडवांस एंड इन केस ऑफ नीड द मनी कैन बी रियलाइज बाय द सेल ऑफ सिक्योरिटी. एवरी बैंक शुड रिक्वायर सिक्योरिटी बिकॉज दे प्रोवाइड अ बिग ह्यूज अमाउंट लोन टू यू, राइट? सो लेंडर्स राइट ओवर द सिक्योरिटीज बोथ मूवेबल एंड इमूवेबल, राइट? सो लेंडर्स मीन्स बैंकर्स एंड अदर्स हैव अ राइट टू over the securities, deposit the securities, whatever it is, a movable property or immovable property, movable asset or immovable asset.
So for the realization of the amount advance were limited and less effective since they were required to take help of the legal system, which was taking unduly and long time to complete prior to passing of the Surfacey Act. Okay, so that's why if you open the bank website, so there should be mentioned that if you take a loan, so please pay your EMI on time. If you are not able to pay your EMI on time, that means you need to pay interest, as well as if you are not able to pay your EMI more than 3 months, that means your asset is going on NPA, and after 6 months, bank has a right to take a physical possession of your property. After 1 year, bank has a right to auction your property. Got it? That is the process. Okay? So the Surfacey, and the process is going on the Surfacey Act 2002. Got it? Lenders right over the securities means whatever it is, a movable or it is immovable, right? Now next, so this is the bird eye view of Surfacey 2002. The bird eye view means what it is. Bird eye means you should aware about it. That is the preliminary information you should know when you take your loan or any asset loan. Then second one is regulation of securitization, reconstruction of financial assets of bank and financial institutions. For example, corporates jo hoti hai na, badi badi companies, Tata, Birla, Infosys, Wipro. Okay, so ye inke paas bahut bada bada loan hota hai kyunki inka CC account hota hai, ad hoc hota hai, to ye बैंक से कंटिन्यूसली लोन रहती है क्योंकि इनके बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, इनको बहुत सारी मशीनरीज लेनी होती है और वो रिकंस्ट्रक्शन इनकी कंस्ट्रक्शन साइट्स होती है, तो वो एक बार कंप्लीट हो गया कि दूसरा हो गया कि तीसरा, इनका जो रेगुलेशन ऑफ लोन होता है वो कंटिन्यू चलता है, बट इनका ईएमआई रेगुलर होता है. दैट्स व्हाई बैंक पे ह्यूज अमाउंट ऑफ लोन टू दोज कंपनीज बिकॉज दे ट्रस्ट देम बिकॉज अ ब्रांड कंपनी एंड दे नो कभी भी हमें पैसा देंगे, है ना. तो इनका एन नंबर ऑफ असेट्स, इन नंबर ऑफ थिंग्स इनकी होती है. सो इन्फॉर्मेंस ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट भी इनसे मिलता है. सेंट्रल रजिस्ट्री होती है, ऑफेंस एंड पेनल्टीज होती है, मिसलेनी. सो वी हैव सीन दोज थिंग्स, राइट. सो कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी ऑफ सर्फेसी एक्ट, इट इज द केस हियर. The mention in case that Mardia Chemicals versus Union Bank of India. Okay, so the case is AIR, All India Report. मतलब ये All India Report का केस है, All Over India का केस है. So therefore here mention in AIR 2004 and it's a Supreme Court का केस है. SC case number दिया है 2371. कब का है? 2004 का केस है. Got it? So since this already existed, RDBI Act 1993, so this was no need for draconian legislation like Surfacey. The Surfacey Act is 1993. Got it? So the mechanism provided for recovery for the debt under section 13 does not provide for any adjudicatory forum. ठीक है, जो रिकवरी है अंडर सेक्शन 13, तो इसमें एडजुडिकेशन होता है. वो आपको पहले रिक्वेस्ट करेंगे, विजिट करेंगे आपके यहाँ कि कैसे भी करके कर दो, इतना भर दो ताकि आपका अकाउंट एनपीए में नहीं. एक बार आपका एनपीए गया तो आपका क्रेडिट स्कोर बेकार हो जाता है ना. आपको कहीं से लोन मिलना
बंद हो जाता है. सो रेगुलर ईएमआई देखिए, अगर हमारे पास जैसे हम लोग कॉमन पीपल है तो कॉमन पीपल को लोन के थ्रू ही आगे बढ़ना होता है क्योंकि उनके पास तो इतना होता नहीं है, प्रॉपर्टी या कुछ भी चीज परचेस करना है तो वो जॉब करते हैं और ईएमआई को पे करते हैं थ्रू मंथली ईएमआई, राइट, तो ही उनका प्रॉपर्टी होता है. बट समटाइम्स कभी जॉब छूट जाता है ड्यू टू दिस पेंडेमिक एंड नंबर ऑफ असेट्स बैंक फेस एनपीए अकाउंट. सो बट अगर ऐसा अगर हो जाता है तो आपके सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं क्योंकि उसका क्रेडिट स्कोर, आपको कहीं से लोन नहीं मिलता. सो बी केयरफुल और बी अवेयर अबाउट इट, है ना. जब तक आपका एक लोन कंप्लीट नहीं होता आप दूसरा ट्राई मत करिए या फिर दूसरा लोन परचेस मत करिए या लीजिए मत, राइट. सो द यस, सो एनपीए इज डिक्लेयर ऑन वीम्स एंड फैंसीज, है ना. एकदम एनपीए जो है वो आपको हैंडीकैप कर देता है अगर आपका अकाउंट एनपीए हो जाता है तो, बिकॉज आप कुछ नहीं कर सकते, है ना. या तो आपको जब तक आप वो अकाउंट क्लियर नहीं करेंगे नो ऑप्शंस, आपके पास कोई ऑप्शंस नहीं रहता है. सो दैट रेमेडी ऑफ अपील अंडर सेक्शन 17 ऑफ द एक्ट इज ऑल्सो इलस्ट्री सिंस अपील is entertainable only when 75% of amount claim is deposited by the borrower. Got it? So that remedy of appeal under section 70 के इसमें से है कि आपको थोड़ा सा अपील के थ्रू नोटिस के थ्रू इन्फॉर्म किया जाता है कि एटलीस्ट 75% अमाउंट आप भर दीजिए, डिपॉजिट कर, है ना. तो मतलब ये केस में भी वैसा ही है. नाउ इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट क्या है, द टू इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट डेल्ट इन द एक्ट आर राइट एनफोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट एंड सिक्योरिटाइजेशन एंड रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनेंशियल असेट्स ऑफ बैंक एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. ठीक है, पहला तो इन्फोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी का इंटरेस्ट आपको पे करना ही होता है. जब तक आप वो पे नहीं करेंगे, अगर आपने वो पे कर दिया तो फिर आपका एनपीए मतलब रेगुलर चालू हो जाता है ईएमआई, और अगर आपने पे नहीं किया तो सिक्योरिटाइजेशन एंड रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनेंशियल असेट्स ऑफ बैंक इंस्टीट्यूशन, जो भी रिएक्शन होगा, जो भी एक्शन होगा, दे विल टेक एक्शन अगेंस्ट यू रिगार्डिंग दैट. नाउ पार्ट वन इज एनफोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट. व्हाट इट इज एनफोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट? सो इट इज अ सिक्योरिटाइजेशन means acquisition of financial assets by any securitization company or reconstruction company. So from any originator, whether by raising funds, by securitization, through QIBS. ठीक है, तो ये जो बाहर के ये होते हैं lenders, उनका है by issue of security receipts representing undivided interest or undividend interest in such financial assets of otherwise. So securitization means acquisition of, मतलब आपके asset को उन्होंने acquire कर लिया securitization के तौर पे, because you are not able to pay EMI from any originator whether by raising funds. अगर उन्हें कोई मिलता है कि उनका fund recovery करने के लिए, इसलिए वो क्या करते हैं, उसे बेच देते हैं, auction कर लेते हैं property का and they will recover their अमाउंट. ठीक है, उनको जो उतना ही अमाउंट चाहिए होता है जितना उनको, जैसे मैंने अगर 5 लाख का लोन लिया और मैंने 2 लाख पे किए, 3 लाख में पे ही नहीं कर पाए बिकॉज ऑफ पेंडेमिक, तो 3 लाख से मेरा आउटस्टैंडिंग हो गया, उस पर इंटरेस्ट लग लग के वो 3.5 लाख 4 लाख हो गया. अब उनको वो रिकवर करना है तो वो 4 लाख में ही उस प्रॉपर्टी को बेचेंगे बिकॉज बैंक वॉन्ट्स देयर मनी. गॉट इट? If they, अगर उनको कोई ऐसा मिल जाता है कस्टमर तो वो दे देती है उनको, अगर वो एजेंट के थ्रू, और मैक्सिमम बैंक एजेंट के थ्रू, क्योंकि एजेंट का भी उसमें ऐसे तो कोई लेगा नहीं बिकॉज वो क्या होता है, ऐसे प्रॉपर्टी को कोई लेना नहीं चाहता, है ना, क्योंकि ये सारी प्रॉपर्टीज जो होती है वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रॉपर्टी होती है. सो इसलिए वो लोग परचेस नहीं करते, एजेंट के थ्रू या बिग उनके जो ये होते हैं व्हाट इट इज, जितने भी ब्रोकर्स एजेंट्स होते हैं उनके थ्रू ही वो डीलिंग करते हैं इस चीज का.
ठीक है. सो सिक्योरिंग एसेट्स इज अ बोरोवर और ऑब्लिगर लिखा, लेंडर और ओरिजिनेटर. सो फाइनेंशियल असिस्टेंस में ट्रांसफर ऑफ सिक्योर्ड एसेट, कंसिडरेशन ऑफ असेट परचेज, ठीक है, सिक्योरिटी रिसीट एसपीवी, सब्सक्रिप्शन ऑफ सिक्योरिटी, ठीक है. सो दिस इज द थिंग. टेकिंग द असेट्स फॉर सिक्योरिटाइजेशन सेक्शन 1, वो पहले उस असेट को सिक्योरिटी के इसमें ले लेती है और देन उसमें केस कर लेती है कि ताकि कंपनी क्या के उस पे पर्चेस दे सके और बोरोवर को करने के लिए बोल सके. सो नोटिस फॉर इन्फॉर्मेंस ऑफ सिक्योरिटी, आपको पहला नोटिस दिया जाएगा सेक्शन 13(2) सरफेसी एक्ट के अंडर कि द नोटिस गिवन बाय सिक्योर्ड क्रेडिटर्स टू बोरोवर हु हैज डिफॉल्टेड इन मेकिंग द रीपेमेंट एंड हुज अकाउंट इज क्लासिफाइड एज एनपीए, कि आपका अकाउंट एनपीए हो गया है. सो फर्स्ट नोटिस आपको दिया गया जाता है कि आपका अकाउंट एनपीए हो गया है और हम लोग आप इसका रिपेमेंट करिए. इफ यू आर नॉट कंप्लीट रिपेमेंट ऑफ दिस प्रॉपर्टी, मतलब 60 डेज का या 30 डेज का पहला नोटिस होता है, फिर 60 डेज का भेजते हैं और फिर आपका एनपीए हो जाता है. सो नोटिस फॉर एनफोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी सेक्शन 32, मतलब सेकेंड जो नोटिस जाता है, द प्री कंडीशन टू गेट द राइट टू सर्व दिस नोटिस दैट द नोटिस शुड बी आस्किंग द बोरोवर टू डिस्चार्ज इन फुल हिज लाइबिलिटीज, उनको रिक्वेस्ट किया जाता है कि आपको आपके फुल लाइबिलिटीज पे करनी है विद इन 60 डेज. 60 डेज का टाइम दिया जाता है. इफ यू आर नॉट पेड फुल अमाउंट, फुल लाइबिलिटी, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया कि 3 लाख का मुझ पर आउटस्टैंडिंग है, उस पर इंटरेस्ट और 4 लाख जो भी, अगर मैंने 60 डेज में पे नहीं किए तो वो उस प्रॉपर्टी को ऑक्शन कर लेते हैं. सो फेलिंग टू पे सो बाय द बोरोवर द सिक्योर्ड क्रेडिटर गेट्स further rights as detailed in the act. They have right. Okay. So notice for enforcement of security section 13(2) is the notice should give the details of the amount payable by the borrower and the secured assets intended to be enforced by the secured creditor in the event of non-payment of secured debt by the borrower. मतलब secured debt को secured debt होता है ना, वो secured borrower का, borrower को tension हो जाता है. जैसे अगर मेरा है तो मुझे क्या, मैं कहाँ से लाऊंगा ना इतना, मैं request करूंगा bank को एटलीस्ट मुझे और एक महीना दे दीजिए, मैं कोशिश करूंगा अपनी असेट को सेफ करने की, बट एन नंबर ऑफ एफर्ट्स के बाद में भी अगर मुझे आई एम नॉट सक्सेसफुल टू रिपेमेंट ऑफ वॉट एवर द अमाउंट, आउटस्टैंडिंग अमाउंट इज इट इज 4 लाख or 3 लाख 50,000, सो मीन्स आई एम सरेंडर टू बैंक, आई हैव रिटन डाउन बैंक कि आई एम नॉट एबल टू पे, सो डू वॉट एवर यू वॉन्ट. सो बैंक क्या करता है, उसका एनफोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी, अभी उनको एनफोर्समेंट मतलब सिक्योरिटी को ये करेंगे. सो दो द एक्ट कंटेम्पलेट्स गिविंग ऑफ ओनली टू पर्टिकुलर्स, विजुअलाइज डिटेल्स ऑफ अमाउंट पेबल एंड डिटेल्स ऑफ सिक्योरिटीज इन द नोटिस सेड अबव, इट इज मोर प्रॉपर टू गिव द डिटेल्स ऑफ डिफॉल्ट. मीन्स वो अपने पेपर में एड देते हैं, न्यूज पेपर में, आफ्टर 60 डेज के बाद भी अगर हम पेमेंट नहीं कर पाए तो वो पेपर में एड देते हैं कि दिस प्रॉपर्टी इज belongs to a person and he is a defaulter, he is a not pay outstanding dues so and so. आपने देखा होगा auctions properties के, आप ये देखिए news देखिए तो उसमें वो सारी security कब की है, कब loan लिया था, कितना outstanding है, कितना payment हुआ है, everything they mention on that paper. And if anyone interested to contact this, उनका नाम address सारी चीजें उसमें दी हुई होती है. Is the process of NPA and it comes under Surfacy Act 2002. So borrowers जो होता है security document executed by borrower, तो borrower क्योंकि सारे जो property के आपके documents होते हैं वो किसको दिए होते हैं, security के documents bank में आपके deposit होते हैं, right? तो उसकी वजह से bank क्या करता है, आपको
रिक्वेस्ट या फिर नोटिस देता है ताकि आप उससे क्या कर सके, बैंक को रिक्वेस्ट कर सके, और बैंक ने अगर आपका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट नहीं किया तो फिर आप मींस यू आर लायबल टू पे मींस आउटस्टैंडिंग अमाउंट, राइट। Wait a minute. Wait a minute, guys. Surface Act is also applicable to n number of bank. Okay, मतलब सारे bank को applicable है. मैं कुछ देख रही हूँ आपको, मैं वीडियो के थ्रू दिखा सकती हूँ क्या? ओके, नो देयर इज नो ऑप्शन. ओके, एक्चुअली मेरे पास एक था उसका वीडियो, दैट्स व्हाई आई एम checking it, maybe कहीं और होगा, so I will check it. So this is the notice for enforcement of security, और वो आपको मतलब enforce करते हैं कि now your 60 days is completed and you liable to surrender the bank and bank take action against your property. Now, notice for enforcement of security means any contravention of these legal consequences if made by the borrower is a punishable under SARFAESI Act. अगर आप DRT में जाते हो या केस मैक्सिमम DRT में होते हैं, जितने भी आपके सिक्योरिटी के होते हैं या NPA के जितने भी केसेस होते हैं, तो मतलब when I was practiced in Mumbai court, seen ki n number of cases pending in DRT regarding this illegal properties, because n number of people, Mumbai to वैसे भी don area है, तो n number of specially political लोगों का तो बहुत ज्यादा properties है, और n number of properties are NPA, फिर भी उनको मतलब bank, जैसे ये cooperative छोटी छोटी बैंक है ना, ये लोग लोन लेते हैं और वहां पे अपना बिजनेस करते हैं, तो इतने सारे ऑप्शन होते थे ना दिन में, बहुत सारे ऑप्शन, और उस ऑप्शन में जाने के लिए लोग बहुत ये करते थे, क्योंकि होता है अगर आपको कभी अटेंड करना है तो बस आप किसी भी छोटी मोटी कोऑपरेटिव बैंक में जाइए और उनको पूछिए, लेकिन छोटी छोटी बैंक के भी इतने सारे ऑप्शंस होते थे, क्योंकि बड़ा एरिया है, तो आप कभी जाके देखिए ऑप्शन में, तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से, पहले तो केस रीड करिए सर्विस से, कोई भी बैंक में आप गूगल पे जाइए और वहां पे डालिए कि एनपीए केसेस ऑफ एनपीए अकाउंट ऑफ जो भी बैंक ऑफ बड़ौदा, यूनियन बैंक, आपका कोई भी कोऑपरेटिव बैंक हो तो उसका, और फिर उसमें आपको एन नंबर ऑफ आज की डेट का नोटिफिकेशन दिखेगा, आज क्या कौन सी तारीख को कब ऑक्शन होने वाला है, कहाँ होने वाला है, क्या है, तो आप देखिए, तो आपको समझ में आएगा एक्चुअल व्हाट इट इज. तो वहां पे जब हम लोग प्रैक्टिस, मतलब मैं प्रैक्टिस कर रही थी तब, तो मुझे देखने में आता था कि इतनी सारी भीड़ रहती थी वो DRT में, और इतनी सारी केसेस
और बहुत आर्गुमेंट होता था कोर्ट में इन फ्रंट ऑफ जज एंड ऑल, बट कोई उसका ये नहीं, आफ्टर ऑल सेटलमेंट वाला ही इशू था वो, मतलब इशू रहते थे उसमें प्रॉपर्टी में. सिविल में मैक्सिमम सेटलमेंट वाले ही इशू होते, पैसा उसी में है, अगर सेटल किया इतने में, और एन नंबर ऑफ पीपल आर डूइंग, और कितने तो भी उसमें ये हो जाते थे. एक तो ऐसी प्रॉपर्टी थी कि जिसमें ना कम से कम 52 लोग, मतलब 52 लोग के राइट्स थे. तो उस मतलब जब तक वो लोग थे, मतलब उनकी बहुत ही जमीन परदादा दादा परदादा के कहाँ की थी, मलाट की थी, कहाँ की थी, मुझे भी विरार या मलाट की थी, अभी भी मुझे याद नहीं आ रहा है क्लियर से, बट 52 इयर्स, मतलब इयर्स मतलब बहुत हो गए ना, 52 लोगों के राइट्स. और इट्स अ बिग HUF, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली से बिलोंग करते थे बिजनेस को. तो उनके जो दादाजी थे क्या थे, वो बहुत सालों से चलाते आ रहे थे, और उनका जो एक ही एक, एक बेटे था फैमिली में, तो उन्होंने वो प्रॉपर्टी ना, मतलब उसके 3 या 4 जनरेशन ने वो प्रॉपर्टी बिजनेस के पर्पज से मॉर्गेज कर दिया था, और ये किसी को भी पता नहीं था. जब वो उसका अकाउंट NPA हुआ, फैमिली में किसी को पता नहीं था, अभी 4th generation या 3rd बहुत बड़ी बात हो गई, तो किसी को पता नहीं था. और फिर जब उसका केस हुआ तो बैंक ने वेरिफिकेशन किया, उसका सब हुआ, जब NPA में गया तो पता चला वो इलीगल प्रॉपर्टी में आ गया है. मतलब इतने सारे इश्यूज क्रिएट थे कि वो प्रॉपर्टी सुलझते सुलझ नहीं रही थी. उसमें 4th generation चली गई उनकी, 5th generation आ गई, वो भी लड़ी रही है, मतलब बहुत सारा. सेटलमेंट के लिए कोई रेडी नहीं है, सेटलमेंट के लिए कोई 52 लोगों के राइट्स, उनके बच्चे, फिर उनके बच्चे, ऐसे मतलब वो जो चलते आ रहा था वैसा, तो और किसी को भी पता नहीं. तो वो कितना, मतलब केस तो बहुत इंटरेस्टेड था वो एज द स्टडी के हिसाब से. बहुत लोग, बहुत लॉयर भी चेंज किए उन्होंने कि इसे समझेगा उसे समझेगा, बट अभी पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं, क्योंकि लास्ट टाइम तो बोल रहे थे कि हो जाएगा. मैंने भी एज अ मतलब क्यूरियोसिटी के तौर पे, मुझे ये सब चीजों में ज्यादा इंटरेस्ट है, तो मैंने भी क्यूरियोसिटी के तौर पे ना उसका, मेरे पास ये रेफरेंस नंबर था तो ऑनलाइन चेक किया मैंने, बट मुझे उसका कोई रेफरेंस नहीं मिला. तो मतलब ऐसी केसेस बहुत होती है सरफेसी एक्ट में ना, मतलब DRT में, एन नंबर ऑफ थिंग. तो स्टडी के हिसाब से ऐसी केसेस, क्योंकि पता चलता है ना क्या होता है, फिर किसके राइट्स थे, फिर किसके नाम से थी, फिर किसका क्या था, एन नंबर ऑफ थिंग, और सही में है कि नहीं, और फिर पता चलता है कि नहीं कोई और ही रीजन होता है, तो फिर वो सेटलमेंट के, तो बहुत सारी चीजें होती है. तो ऐसी बहुत सारी एसेट्स, मतलब सॉरी, आज की डेट में ऐसी एन नंबर ऑफ असेट्स है मार्केट में अवेलेबल, जो बैंक क्या कर रही है, ऑक्शन करके तो उसमें पैसा कमा रही है. एजेंट भी लोग जिनका प्रॉपर्टी का बिजनेस है, तो उनको बहुत अच्छे से पता है सारी चीजों के बारे में कि क्या एक्चुअल में होता है इस केस में. सो नोटिस फॉर एनफोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी में द एक्ट डज नॉट कंटेम्पलेट अ रिप्लाई फ्रॉम द बोरोवर टू द नोटिस, बट द बोरोवर मे मेक रिप्रेजेंटेशन टू द नोटिस सो रिसीव्ड बाय हिम, है ना. तो वो जो नोटिस है वो रिसीव के लिए उनको बोला जाता है कि भाई ये नोटिस है आप रिसीव करो, ताकि हम उस बैंक को क्या कर सके, सॉरी आपकी प्रॉपर्टी को क्या कर सके, ऑक्शन कर सके. तो एन नंबर ऑफ इश्यूज होते हैं इसमें, एन नंबर ऑफ, बहुत ही स्टडी करना होता है. अभी जो इस चीज से जाता है, मतलब सीखने के लिए तो बहुत मिलता है, बट थोड़ा आपको बस इतना ध्यान में रखिए, अगर प्रॉपर्टी कोई भी लेते हो तो NPA नहीं होनी चाहिए, रेगुलर आपका EMI जाना चाहिए, अदरवाइज सरफेसी एक्ट 2002 के अंडर आपको सेक्शन 31, 32, 33A का नोटिस आएगा और आपकी प्रॉपर्टी ऑक्शन में जाएगी. इवन आपकी जो कॉर्पोरेशन होती है ना, कॉर्पोरेशंस वाले भी, अगर आपका टैक्स हो, हाउस टैक्स अगर 3 लाख के ऊपर चला गया, अभी तो उस वक्त तो 2 लाख था, अभी तो 3 लाख के ऊपर अगर चला गया, आपने पे नहीं किया, तो उनको भी राइट है आपकी प्रॉपर्टी को ऑक्शन करने के. ठीक है, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशंस, जो भी कॉर्पोरेशंस है, तो उनको राइट्स है, ध्यान में रखिए. इसलिए अगर आज ने अगर होम टैक्स पे नहीं किया हो, पे कर दीजिए, बिकॉज
उसमें भी जा सकता है. सो इफ द बोरोवर सबमिट एनी रिप्रेजेंटेशन टू द सेड नोटिस द बैंक इज रिक्वायर्ड टू गिव रिप्लाई टू दैट नोटिस अंडर सेक्शन 13(3)(a) विदिन अ वीक. विदिन अ वीक में बोरोवर्स को नोटिस मिल जाता है, है ना, कि 13 कि आपको उस नोटिस का रिप्लाई देना होता है. इफ द बोरोवर submit any representations to the said notice, the bank is required to give reply so that notice under section 30. अगर मैंने भी मुझे अगर नोटिस भेजा और मैंने अगर उस नोटिस का जवाब दिया तो बैंक को भी मुझे उसका रिप्लाई देना होता है. So secured creditors must apply his mind to the objection raised by the borrower in reply to the notice served on him by the secured creditors and reasons for rejection must be conveyed to the borrower. ईच एंड एवरी नोटिस का रिप्लाई बैंक देती है और वो आपको टाइमिंग भी देती है कि चलो ठीक है एनी वे आप जो भी है ये अमाउंट इतना पे करो और अपना क्लियर कर लो. तो एन नंबर ऑफ टाइम बैंक गिव्स अपॉर्चुनिटी, बट इफ अगर उसमें आपको सेटलमेंट करना ही नहीं है, आपको पैसा भरना ही नहीं है, आप चाहते हो कि नहीं, अगर आपको बैंक बोल रहे 3.5 भरो, आप बोल रहे नहीं यार सेटल कर दो 2.5 में देखो होता है तो, बट बैंक नहीं करती क्योंकि वो बैंक का प्रॉपर्टी है, बैंक के अकाउंट से आपके अकाउंट में पैसे आए तो ऐसा नहीं होता है. एनपीए अभी जो विजय माल्या का केस था उसके भी सारे अकाउंट कितने एनपीए थे, लेकिन बैंक ने क्या किया, रिकवर कर लिया उसकी सारी प्रॉपर्टीज को सील करके, या जहां जहां पे भी उसकी प्रॉपर्टी थी तो उसे ये करके उन्होंने क्या कर लिया, सील कर लिया, वो पैसा रिकवर कर लिया. तो ऑक्शन करके बेच के वो बराबर बैंक रिकवर कर लेती है, लेकिन वो कभी भी कम सेटलमेंट नहीं करती. हाँ अगर करना है तो पहले ही करो, एकदम 2-3 साल बाद अगर आप करते हो तो दे आर नॉट एग्री टू डू एनी काइंड ऑफ सेटलमेंट. सो नोटिस फॉर एनफोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी में एक क्या आता है, द रिप्लाई टू द बोरोवर गिविंग द रीजंस फॉर नॉट एक्सेप्टिंग द ऑब्जेक्शंस ऑफ द बोरोवर्स डज नॉट गिवन एन ओकेजन टू रिसोर्ट to any proceedings such as stay application, injunction to restrain creditors auctions. आपने एक बार उनको ये दे दिया तो हम लोग, हाँ अगर कोर्ट में जाके अगर आपका रीजन वैलिड है तो कोर्ट आपको इंजंक्शन देगा, 6 महीने का, 1 साल का, 2 साल का, 3 साल का इंजंक्शन, टेम्पररी इंजंक्शन बोलते हैं उसे, तो सिविल में आता है, सिविल प्रोसीजर्स कोड में. तो आपको टेम्पररी इंजंक्शन मिल सकता है 1 साल के लिए, 2 साल के लिए, ठीक है, लेकिन परमानेंट नहीं मिल सकता क्योंकि बैंक का जो इंटरेस्ट है ईएमआई का वो क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है, है ना. सो दैट इज द थिंग. और वो फिर ऑक्शन में कभी भी जा सकते हैं, वैसे जाते ही है वो नहीं सुन बैंक आपका. नेशनलाइज बैंक है, दे विल नॉट गिव अपॉर्चुनिटी, वो अपॉर्चुनिटी नहीं देगा, वो तुरंत ही आपका ये करेगा. कोऑपरेटिव बैंक वगैरह तो भी दे देते हैं, अभी फार्म वगैरह उनको वो लोग काफी अपॉर्चुनिटी देते हैं, उनके तो बहुत सारे लोन्स होते हैं ड्यू टू नेचुरल क्लाइमेटीज की वजह से उनका बहुत नुकसान हो जाता है ना, दे लॉस देयर ग्रेन, फूड ग्रेन्स एंड ऑल, सो दे गिव एन अपॉर्चुनिटी, बट अदर्स नॉट. मीन्स अर्बन एरिया में तो ये पॉसिबल नहीं है. सो बैंक कैन नाउ बोरोवर नॉट पेइंग एज पर नोटिस, तो बैंक क्या करती है अगर, सो बैंक कैन टेक पोजेशन ऑफ द सिक्योर्ड असेट्स ऑफ द बोरोवर इंक्लूडिंग राइट टू ट्रांसफर बाय वे ऑफ लीज, असाइनमेंट ऑफ द सिक्योर्ड असेट्स, राइट. सो दे हैव राइट टू टेक पोजेशन ऑफ सिक्योर्ड असेट्स एंड सेल for realizing the secured assets, they have right. So take over the management of the secured assets of the borrower, including the right to transfer by way of lease, assignment or sale, and realize the secured assets. Got it? So borrower have right to transfer way of lease. अगर आपको लग रहा है कि आप पे नहीं कर सकते हैं तो आप अपनी प्रॉपर्टी को बेच सकते हैं, बेच के वो पैसा लेके फिर आप, वो भी rights है आपको, लेकिन ड्यू टू टाइम, मतलब वो 60 days का जो पीरियड होता है ना उसी में आप कर सकते हैं. टेक ओवर द मैनेजमेंट, चलो अपने किसी कलीग को दे दिया, अगर मैं, अरे यार मुझे तो सिर्फ 3.5 लाख ही पे करना है, नहीं तो मेरी प्रॉपर्टी बैंक सील कर लेगी या फिर ऑक्शन में निकाल लेगी, मुझे सिर्फ 3.5 लाख की जरूरत है, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आज की डेट का वैल्यूएशन लगा के आप उस प्रॉपर्टी को 10 लाख 15 लाख जो भी है वो बेच दीजिए, पैसा ले लीजिए, बैंक का पैसा बैंक में दे दीजिए, आपका सिक्योर हो जाता है ना. ये सारे सोल्यूशंस है, मतलब ये
आई डोंट नो आपको पता है कि नहीं, बट ऐसा आप कर सकते हैं कि भाई बैंक में भरना है हम और आपके पास अभी पैसा नहीं है, तो बहुत सारे लोग क्या कर देते हैं, बेच देते हैं, बेच जो भी है, ये सबसे अच्छा ऑप्शन, क्योंकि ऑक्शन में जब प्रॉपर्टी जाती है ना तो बहुत फेस करना होता है, एन नंबर ऑफ थिंग्स। अगर आपके फैमिली में सपोर्टर्स है तो ठीक है, लेकिन अगर आप अकेले फाइट हो तो अकेले फाइट नहीं कर सकते, बहुत ही दिक्कत जाती है, राइट? सो ये दैट इज अ गुड ऑप्शन कि आप उसे सेल कर दीजिए अपने, और अपना मतलब क्या होगा, आपके पास सिक्योरिटी के लिए पैसा तो रहेगा, है कि नहीं? जितने भी लिया है आप कहीं अपना कुछ कर तो सकते हो, लेकिन अगर बैंक के पास चला गया तो वो कभी आपको वापस नहीं मिलेगा, नेवर, ठीक है? सो अपॉइंट एनी पर्सन एज अ मैनेजर टू मैनेज द सिक्योरिटी असेट्स द पोजीशन ऑफ विच हैज बीन टेकन ओवर बाय द सिक्योर्ड क्रेडिटर, या फिर आप किसी ऐसे पर्सन को दे सकते हो कि भाई आप भर दो और मेरा जो भी है वो मुझे दे दो, तो दैट इज अ सिक्योर्ड क्रेडिटर्स, एनी पर्सन, अपॉइंट एनी पर्सन। फिर बैंक, ये बैंक है, बैंक क्या करती है, एक तो टेक ओवर कर लेती है आपका, फिर आपको आते हैं पूरा, वो लोग सर्कुलेट करते हैं, पूरा देखते हैं, राइट करते हैं, ट्रांसफर करते हैं आपकी प्रॉपर्टी को, जिसको देना है उसको दे देते हैं, ऑक्शन करते हैं, और एक पर्सन को अपॉइंट करके उसको बोलते हैं कि नहीं यू हैव अ राइट टू टेक दिस चार्ज एंड सॉल्व द प्रॉब्लम। नाउ required at any time by giving notice in writing any person who has acquired the secured asset from the borrower and from whom any money is due or may become due to the borrower to pay to the secured creditor. Such demands from the other person will be to extend of security debt. है ना, security के debt पे वो किसी को भी sell कर देंगे, उनको तो अपना security निकालना है, जो भी loan है वो उनको क्या करना है, रिकवर करना है। सो ऑन द वो आपकी प्रॉपर्टी को क्या करते हैं, सेल करते हैं। आपको समझ में आ रहा है क्या, ये डीआरटी, सरफेसी, सिक्योरिटी, बोरोवर? यस, एम आई ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू? किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई क्वेश्चन पूछ ही नहीं रहा है, सुन ही रहा है? हेलो, एम आई ऑडिबल? यस मैम। हेलो, यस मैम। हेलो, हेलो, am I audible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Audible. Anyone want to ask any questions or any query regarding that Surface Act? No, ma'am. No. Any answer? Hello? Hello? मेरा आवाज आ रहा है कि नहीं? Inform करिए मुझे। जयश्री, रोहन, मयूर, प्रतीक्षा, आकांक्षा, जयश्री, श्रद्धा, आ रहे मैम आवाज? हेलो, एम आई ऑडिबल? यस मैम। हेलो, हेलो, एम आई ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू? यस मैम, ऑडिबल। यस मैम। हेलो, हेलो, चैतन्य, आर यू देयर? यस मैम। मयूरा चौहान, शुभदा, मयूरी जोशी, मुझे आवाज ही नहीं आ रहा है किसी का। मैम, यू आर ऑडिबल? यस मैम। हेलो, यस मैम। यस मैम, यस मैम। आई एम ऑडिबल और नॉट ऑडिबल मैम?
ऑडिबल मैम. हेलो, मुझे किसी का आवाज ही नहीं आ रहा है. व्हाई यू नॉट स्पीकिंग? हेलो. ओहो, मतलब क्या समझ में आया कि नहीं आपको? हाँ मैम. मयूरी जोशी, चैतन्य? यस मैम, समझ में आ जाए. सबने फोन को म्यूट करके. हेलो हेलो. हाँ, बट मुझे बता तो चले. हेलो, सब मैसेज करके मुझे किसी की आवाज क्यों नहीं आ रही है? हेलो. हाँ, आपका आवाज नहीं आ रहा है मुझे, सीरियसली. जयश्री, मुझे आपका आवाज क्यों नहीं आ रहा है? जयश्री, थैंक यू. सो वेट अ मिनट. सो आप, हेलो. नाउ दिस इज द नोटिस फॉर एनफोर्समेंट जो हमने देखा है कि उसमें इंजेक्शन और ये हम ले सकते हैं, इंजेक्शन ले सकते हैं, टेम्पररी और परमानेंट इंजेक्शन. नाउ ये भी हो गया. हाउ टू अप्रोप्रिएट सेल प्रोसीड्स. अब सेल का प्रोसीजर क्या होता है बैंक का? तो बैंक क्या करती है? वॉट बैंक डूइंग? बैंक किसी पर्सन को अपॉइंट करती है और उसे हैंड ओवर कर देती है, और वो पर्सन क्या करता है? इनिशिएटिव लेके उसका ऑक्शन प्रिपेयर करता है, राइट? सो व्हेन सेल ऑफ सिक्योर्ड असेट इज अ मेड, द एप्रोप्रिएशन ऑफ सेल्स प्रोसीड्स रियलाइज्ड आर रिक्वायर्ड टू बी मेड इन द फॉलोइंग ऑर्डर्स. व्हाट इट इज? फर्स्टली टुवर्ड्स कॉस्ट चार्जेस एंड एक्सपेंसेस इंसिडेंटल towards preservation and protection of securities, right? Whatever the security is preserved under the act, and insurance premium hai ki nahi wo sari check karenge. Recoverable amount kitna hai, aaj ke date ka amount, uska property ka kitna hai, kya value hai, wo sara pehle kya karenge, note down karenge uska pehle, fir baad mein एड देंगे, एन नंबर ऑफ थिंग्स. सो हम देख रहे हैं प्रोटेक्शन क्या है, सिक्योरिटी क्या है, ओके, इंश्योरेंस प्रीमियम है कि नहीं. आजकल तो सब देखा जाता है, दैट आर रिकवरेबल फ्रॉम द बोरोवर, राइट? नाउ द सेकेंडली व्हाट दे चेक टुवर्ड्स द ड्यू ऑफ द सिक्योर्ड क्रेडिटर्स. इसके ऊपर और कहीं का लोन है क्या, क्रेडिटर्स सिक्योर्ड है कि नहीं, है ना, और किस किस का लोन है, वो सारी चीजें मतलब चेक होती है. Now, thirdly, if there is any surplus, it will be paid to the person entailed thereto in accordance with the right and interest. Okay. So, thirdly, they have right. They check the surplus, their profit. हाँ, ये सब मिला के उसमें कितना क्या है. तो बहुत बार बैंक क्या करती है, ब्रोकर को रख के उस प्रॉपर्टी का पूरा वैल्यूएशन निकालती है. जैसे बैंक को अगर 5 या 6 लाख लेना है तो बैंक 15 लाख रख देती है, वो एजेंट ही सारी चीजें कर लेता है, वो बैंक को बचे हुए पैसे देके वो प्रॉपर्टी अपने नाम पे ट्रांसफर कर लेता है. राइट? Wait a minute. Now I know why your voice is not audible, because my speaker is low. Yes, anyone want to ask any question regarding this? किसी को कुछ समझ में आया या नहीं आया है बताइए. अभी आएगा मुझे आवाज. हाँ, yes. हाँ, yes, अभी आ रहा है. सो किसी को कोई दिक्कत है, समझ में आ रहा है एनपीए क्या होता है, सरफेस एक्ट क्या है? मैंने आज ये रिपीटेशन इसलिए लिया है ताकि आपको ध्यान में रहे कि हमने क्या पढ़ा है, राइट? एनी ऑप्शन, एनी क्वेश्चन? सॉरी, कुछ बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है
और जब आप कॉर्पोरेट में या किसी बैंक में जॉब करेंगे तो यू शुड फेस लाइक दैट थिंग्स. अगर लोन डिपार्टमेंट में काम कर रहे हो अथॉरिटी में, तो ये सारी चीजें, सारे एक्ट, सारे रूल्स, सारे लॉज आते हैं. और ये फाइनेंशियल लॉज है क्योंकि एसेट्स है ना, फाइनेंस की एसेट है. फाइनेंस मीन्स मनी, है ना. आपको उस एसेट के लिए फाइनेंस प्रोवाइड किया गया है और उसका आपने रिकवर नहीं किया, रिपेमेंट नहीं किया, इसलिए उस पे रूल्स एंड रेगुलेशंस लगाए जाते हैं. दैट्स व्हाई द फाइनेंशियल लॉ ये सब्जेक्ट बना है, ताकि फाइनेंस से रिलेटेड जितने भी लॉ क्लॉज है, जितने भी बैंक के रूल्स रेगुलेशंस है, सिविल मैटर, अनदर मैटर इज हैंडल्ड थ्रू फाइनेंशियल लॉ. ओनली एप्लीकेबल फॉर फाइनेंस मैटर. गॉट इट? यस और नो? ओके. सो रूल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस क्या होता है कि जस्टिस जो भी होता है वो पहले चेक कर लेता है. वैसे ये मैटर तो वहां तक जाते नहीं है. सबसे पहले तो जो ये सारे प्रॉपर्टीज वगैरह के मैटर है ये वहां तक जाते ही नहीं है जस्टिस के पास तक. लेकिन अगर गया भी, इनकेस जहाँ पे अगर क्लियर कट है तो ही, अदरवाइज सेटलमेंट में ही ज्यादा रिजॉल्व होते हैं. इसमें एक केस दिया है महेश चंद्र वर्सेस यूपी फाइनेंस कोऑपरेशन 78 का, सुप्रीम कोर्ट का ही है. तो इम्पोर्टेंट रूल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस इज रीपोजेशंस. The technicalities implied by these rules have been overruled by Supreme Court in Jagadamba Oil Mills case, but the rules of natural justice continue to apply. अगर जैसे कि for example पहले बहुत होता था ना कि अगर father की property है तो father की property की पे बेटे का भी rights होता है और बेटी का भी होता है. अगर बेटा father ने दोनों का कर दिया तो गुड है, अगर नहीं कर दिया तो obviously दोनों में आगे चल के फाइट हो सकती है. और वो अगर वैलिड रीजन है, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर कर दिया है कि वो पे उनके चिल्ड्रंस का इक्वल राइट्स रहता है, इक्वल राइट एक्ट में आता है वो, तो उसमें अगर मैटर ये है जैसे है वो तो डिक्लेयर्ड है तो ऑब्वियसली वो मैटर सॉल्व होगा. लेकिन जैसे ये एनपीए वगैरह के जो मैटर होते हैं ना वो इतने जल्दी रिजॉल्व नहीं होते, वो कंटिन्यूअसली 10-10 20-20 साल तक चलते हैं क्योंकि सेटलमेंट वाला इश्यू होता है और प्रॉपर्टी की वैल्यू ऐसी होती है कि दिन ब दिन बढ़ती है, तो ही मैटर करती है इन सब चीजों में. इसलिए एनपीए अकाउंट की जो लिस्ट है ना, आप बैंक में देखेंगे तो बाप रे बहुत, हर बैंक में देखेंगे आप. ठीक है, सो दैट इज द थिंग. एनीवन वांट टू आस्क एनी क्वेश्चंस? हेलो. यस मैम, एक पूछना था. जब कस्टमर के 3 इंस्टॉलमेंट रह गए थे तो उसके वो सरफेसी का नोटिस देता है क्या? हाँ, अगर 3 इंस्टॉलमेंट रह गए ना, 3 इंस्टॉलमेंट उसके ब्लैंक गए ना, राइट? यस मैम. देखो, 3 इंस्टॉलमेंट आपके पे नहीं हो के थ्रू आपको डायरेक्ट नोटिस आएगा, आपको सरफेसी एक्ट या डीआरटी के थ्रू नहीं आएगा. भाई योर आउटस्टैंडिंग, यू आर नॉट एबल टू पे लास्ट 3 मंथ अमाउंट, सो योर आउटस्टैंडिंग, तो उसमें आपको इंटरेस्ट वगैरह नहीं पे करना पड़ता है. अगर आपने तीनों इंस्टॉलमेंट एक साथ पे कर दिए आपका एनपीए नहीं जाता है, लेकिन मोर देन 3 मंथ हो गया तो फिर वो एनपीए में जाता है. अब इस मोर देन 3 मंथ के बाद उसको या 5 इंस्टॉलमेंट हो गए तो उसके सरफेसी का नोटिस देता है क्या? 6 मंथ्स बाद. हाँ, वो अगर वो डिपेंड करता है कि आपका कम्युनिकेशन कैसा है उनके साथ, है ना. बैंक अगर पहचान का है आपका और आपका कम्युनिकेशन अच्छा है तो बैंक क्या करेगी कि भाई ठीक है अपना ही कस्टमर है, हो जाता है आगे पीछे तो आपको लेके चलेगी. लेकिन अगर 3 महीने में भी आपने पे नहीं किया, 6 मंथ में भी नहीं किया, जैसे आप अगर 3 महीना हो गया आपने पे नहीं किया, लेकिन 3 महीने बाद आपने एक इंस्टॉलमेंट दे दिया तो आपका एनपीए नहीं जाएगा. ठीक है, फिर 6 मंथ हो गए, 6 मंथ में आपने 2 दे दिए, मतलब 4 पेंडिंग है, तो भी आपका एनपीए नहीं. कंटिन्यूअसली जो अगर आपका गैप है, मतलब 3 मंथ की उसके बाद 6 मंथ, तो फिर जाता है ना. बैंक आपको इंटीमेट करती है यार अभी एनपीए जाएगा, आप कम से कम एक इंस्टॉलमेंट तो भर दो.
जैसे पैंडेमिक में हुआ था, है ना, क्योंकि होता है, मतलब मेरा एक फ्रेंड था उसके साथ हुआ, उसका जॉब चला गया तो बहुत नोटिफिकेशन आते हैं, तो लास्ट में जब मंथ मार्च एंड था, बैंक ने उसको रिक्वेस्ट की, बैंक मैनेजर ने कॉल किया कि यार तेरा अकाउंट एनपीए चला जाएगा, कम से कम तू दो इंस्टॉलमेंट तो भी भर दे, कुछ भी कर यार दो इंस्टॉलमेंट भर दे। तो फिर उसने मुझे कॉल किया कि मैं कैसे करूँ, वो मुझे ऐसा ऐसा बोल रहा है। तो मैंने भी बोला यार अभी रूल नया है, अगर तूने नहीं पे किया तेरा एनपीए चला जाएगा और विद पेनल्टी तुझे भरना पड़ेगा, से 6 महीने का इंटरेस्ट और इंटरेस्ट पे पेनल्टी 1 महीने की वो काउंट करते हैं। मैंने 50,000 पे कर देना, लेकिन कंटिन्यू 1 ईयर के बाद आपका एनपीए में जाता है। गॉट इट? हेलो, ये समझ में आया क्या आपको? यस मैम। ओके, सो ये सारी चीजें है उसमें, वो हर एक बैंक का अपना अपना रूल होता है। कोऑपरेटिव बैंक का 1 ईयर तक चलता है, 1 ईयर के बाद वो आपको देते हैं फैसिलिटी यार अभी भर दो। सो ओके, अभी आपका लेक्चर है आनंद सर का, प्लीज अटेंड करिए सब लोग। नेक्स्ट हम कल मॉर्निंग में भी मिल रहे हैं, कल मॉर्निंग में हम नया केस स्टडीज स्टार्ट कर रहे हैं फाइनेंशियल ट्रेंड्स का, ठीक है? सो सी यू टुमारो, 8 to 9 हमारा लेक्चर है। बाय बाय, टेक केयर। थैंक यू मैम।